बारिश का विज्ञान। बारिश जल चक्र का एक हिस्सा है जो पृथ्वी पर जीवन के लिए आवश्यक है। यह महासागरों, झीलों और नदियों से पानी के वाष्पीकरण से शुरू होती है। जब यह वाष्प ऊंचाई पर पहुंचती है तो यह ठंडी होकर छोटी बूंदों में संघनित हो जाती है और बादलों का निर्माण करती है। जब ये बूंदें एकत्र होकर भारी हो जाती हैं, तो वे पृथ्वी पर वर्षा के रूप में गिरती हैं। वर्षा की मात्रा और आवृत्ति भौगोलिक स्थान, मौसम और जलवायु की स्थितियों के आधार पर काफी भिन्न हो सकती हैं। वर्षा के प्रकार। एक संवहन वर्षा यह तब होती है जब सूरज पृथ्वी की सतह को गर्म करता है, जिससे गर्म हवा ऊपर उठती है। जैसे जैसे यह ऊपर जाती है, यह ठंडी होती है और बादलों में संघनित होती है। यह उष्णकटिबंधीय क्षेत्रों में सामान्य है। दो ओरोग्राफिक वर्षा, जब आर्द्र हवा पर्वत श्रृंखलाओं का सामना करती है, तो इसे ऊपर उठने के लिए मजबूर किया जाता है। जैसे जैसे यह ऊपर जाती है, यह ठंडी होती है और वर्षा करती है। यह प्रक्रिया हरे भरे वनस्पति वाले क्षेत्रों का निर्माण करती है। 3 फ्रंटल वर्षा यह तब होती है जब गर्म हवा ठंडी हवा से मिलती है। गर्म हवा ठंडी हवा के ऊपर उठती है, जिससे ठंडक और संघनन होता है। यह प्रकार की वर्षा सामान्यतः समशीतोष्ण क्षेत्रों में होती है और अक्सर तूफानों से जुड़ी होती है। बारिश का पारिस्थितिकी तंत्र पर प्रभाव। बारिश पारिस्थितिकी तंत्रों के लिए महत्वपूर्ण होती है। यह पौधों और जानवरों के लिए जल आपूर्ति को फिर से भर देती है, कृषि का समर्थन करती है और प्राकृतिक आवासों को बनाए रखती है। एक वनस्पति का पोषण। बारिश पौधों की वृद्धि के लिए आवश्यक नमी प्रदान करती है। जंगलों में वर्षा भूमि में समाहित होती है, जिससे पेड़ और अन्य वनस्पति फलते फूलते हैं। उष्णकटिबंधीय वर्षावनों को लगातार वर्षा की आवश्यकता होती है ताकि उनकी समृद्ध जैव विविधता बनी रहे। 2. जीवों का समर्थन। जलवायु पारिस्थितिकी तंत्र भी बारिश से बहुत लाभान्वित होते हैं। नदियां और झीलें बारिश से ताजे पानी प्राप्त करती हैं, जो उनके पारिस्थितिक संतुलन को बनाए रखने में मदद करता है। बारिश प्रजनन चक्रों को भी प्रभावित करती है। उदाहरण के लिए, कई उभयचर प्रजातियां अपने प्रजनन गतिविधियों को वर्षा के मौसम से जोड़ती हैं, ताकि उनके नवजात शिशुओं को जीवित रहने के लिए पर्याप्त पानी मिल सके।
3. मिट्टी की सेहत। बारिश मिट्टी की सेहत में महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है क्योंकि यह पोषक तत्वों के चक्रण को बढ़ावा देती है। यह मिट्टी में खनिजों को घुलाकर उन्हें पौधों तक पहुंचाती है, जबकि सूक्ष्मजीव गतिविधि को भी प्रोत्साहित करती है जो कार्बनिक पदार्थ को तोड़ते हैं। हालांकि अत्यधिक वर्षा मिट्टी कटाव और पोषक तत्वों के बहाव का कारण बन सकती है। बारिश का मानव अनुभव। बारिश मानव जीवन पर गहरा प्रभाव डालती है, सामाजिक, सांस्कृतिक और भावनात्मक रूप से। एक सांस्कृतिक महत्व। इतिहास भर में बारिश को विभिन्न संस्कृतियों में प्रजनन और नवीनीकरण का प्रतीक माना गया है। कई कृषि समाज फसल उत्पादन के लिए मौसमी वर्षा पर निर्भर करते हैं, इसलिए बारिश रीति या अनुष्ठान दुनिया भर की संस्कृतियों में आम है ताकि अनुकूल मौसम की स्थिति प्राप्त की जा सके। 2. वास्तुकला पर विचार। शहरी वातावरण में आर्किटेक्ट्स को भवनों और बुनियादी ढांचे की डिजाइन करते समय वर्षा पर विचार करना होता है। भारी बारिश के दौरान बाढ़ से बचने के लिए प्रभावी जल निकासी प्रणाली महत्वपूर्ण होती है। इसके अलावा निर्माण में उपयोग किए जाने वाले सामग्रियों को नमी सहने योग्य होना चाहिए ताकि समय के साथ वे खराब न हों। 3. भावनात्मक प्रतिक्रियाएं। बारिश लोगों में विभिन्न भावनाओं को जगाती है। कुछ लोगों के लिए यह शांति और पुरानी यादों का एहसास कराती है। खिड़कियों पर गिरने वाली बूंदों की आवाज एक आरामदायक वातावरण बनाती है जो चिंतन या विश्राम के लिए आदर्श होती है। दूसरों के लिए, विशेषकर उन लोगों के लिए जो तूफानों या बाढ़ जैसी गंभीर मौसम घटनाओं से प्रभावित होते हैं, बारिश चिंता या भय उत्पन्न कर सकती है। बारिश की सौंदर्यात्मक गुणवत्ता। बारिश का सौंदर्यात्मक अनुभव समृद्ध और विविध होता है। एक दृश्य सौंदर्य। पत्तियों पर चमकते हुए पानी की बूंदें या सड़कों पर बने पोखर शहर की रोशनी को प्रतिबिंबित करते हुए अद्भुत दृश्य बनाते हैं जो कलाकारों और फोटोग्राफरों को प्रेरित कर सकते हैं। 2. श्रव्य अनुभव। बारिश की आवाज सुखदायक या उत्साहजनक हो सकती है। हल्की बूंदाबांदी शांत कर सकती है, जबकि तेज बरसात उत्तेजना पैदा कर सकती है। 3. स्पर्श अनुभव। बारिश का प्रत्यक्ष अनुभव, अपनी त्वचा पर बूंदें महसूस करना या पोखरों में छपाक करना, बचपन की खुशी या स्वतंत्रता का एहसास करा सकता है। बारिश द्वारा उत्पन्न चुनौतियां। हालांकि बारिश जीवन के लिए आवश्यक होती है, लेकिन यह चुनौतियां भी प्रस्तुत कर सकती हैं। एक बाढ़। भारी वर्षा बाढ़ का कारण बन सकती है। एक प्राकृतिक आपदा जो हर साल लाखों लोगों को प्रभावित करती है। बाढ़ घरों को नष्ट कर सकती है, समुदायों को विस्थापित कर सकती है, बुनियादी ढांचे को नुकसान पहुंचा सकती है और जीवन का नुकसान कर सकती है। 2. मिट्टी कटाव।
तीव्र वर्षा शीर्ष मिट्टी को धो सकती है, जो कृषि के लिए एक महत्वपूर्ण घटक होता है, जिससे उपजाऊपन कम होता है। 3 जल गुणवत्ता समस्याएं। अत्यधिक वर्षा बहाव का कारण बन सकती है, जो प्रदूषकों को नदियों और झीलों में ले जाती है, जल गुणवत्ता को डिग्रेड कर सकती है और जलीय पारिस्थितिक तंत्र को नुकसान पहुंचा सकती है। जलवायु परिवर्तन और वर्षा पैटर्न। जलवायु परिवर्तन वैश्विक स्तर पर वर्षा पैटर्न को बदल रहा है। एक बढ़ी हुई तीव्रता। कई क्षेत्रों में जलवायु परिवर्तन के कारण अधिक तीव्र वर्षा घटनाएं देखी जा रही हैं। 2 वितरण में बदलाव। कुछ क्षेत्र सूखे हो सकते हैं, जबकि अन्य सामान्य से अधिक वर्षा प्राप्त कर सकते हैं। यह अप्रत्याशितता कृषि और जल प्रबंधन के लिए चुनौतियां प्रस्तुत करती हैं। 3 पारिस्थितिकी तंत्र में विघटन। वर्षा पैटर्न में बदलाव पौधों की वृद्धि चक्रों और जानवरों के व्यवहार को प्रभावित करता है, स्थापित पारिस्थितिकी तंत्र में विघटन करता हुआ। निष्कर्ष। बारिश हमारे ग्रह के पारिस्थितिकी तंत्र का एक अनिवार्य तत्व है, जो कृषि से लेकर वास्तुकला तक सब कुछ प्रभावित करता है, जबकि हमारे भीतर गहरी भावनात्मक प्रतिक्रियाएं उत्पन्न करता रहता। इसका द्वंद्वात्मक स्वभाव, एक पोषणकारी शक्ति होने के साथ साथ संभावित आपदा का अग्रदूत होना, हमें प्रकृति की लयबद्धता से जोड़ता रहता है। जैसे जैसे हम जलवायु परिवर्तन और शहरीकरण द्वारा उत्पन्न चुनौतियों का सामना करते हैं, बारिश से संबंधित जटिलताओं को समझना हमारे समुदायों और पारिस्थितिकी तंत्र दोनों में लचीलापन बढ़ाने के लिए महत्वपूर्ण होता जा रहा है। चाहे वह खुशी लाए या दुहक, बारिश जीवन चक्र का एक स्थायी प्रतीक बनी रहती है, एक अनुस्मारक कि हर तूफान से पुनर्जन्म और विकास होता। यह अनुवाद आपको मूल पाठ की भावना व्यक्त करने में मदद करेगा, जबकि हिंदी भाषा में स्पष्टता बनाए रखेगा। यदि आपको किसी विशेष हिस्से या विषय पर अधिक जानकारी चाहिए तो कृपया बताएं।